कंस्ट्रक्शन साइट पर अगर एक्सीवेटर चल रहा है तो ज़रा सी लापरवाही बड़ा हादसा बन सकती है। सबसे पहले एक्सीवेटर के इर्द गिर्द सेफ्टी जोन रखें, कोई गैर ज़रूरी शख्स करीब ना आए। वर्कर्स के लिए सेफ्टी शूज़, हेलमेट और रिफ्लेक्टिव जैकेट लाजमी। ऑपरेटर ट्रेंड होना चाहिए और मशीन चलाने से पहले मुकम्मल चेकिंग ज़रूरी है। कभी भी एक्सीवेटर के बगट के नीचे खड़े ना हों, ये जानलेवा हो सकता है। और याद रखें, साइट पर क्लियर सिग्नल और कम्युनिकेशन होना बहुत ज़रूरी है। सेफ्टी रखें, ज़िंदगी बचाएं।